Good morning everyone. This is Rashpreet Kaur in charge of second class from BDS Public School Begapur. Today's subject is English and today our chapter is What's Nima eating today? Okay जी. हाँ जी राजे. We have already done part A and part B of this lesson. So ਅੱਜ की ਆਪਾਂ पार्ट ए दोबारा तो करांगे कैन पेज नंबर 60 ਦਾ ओके राजे. सो लेट्स स्टार्ट पार्ट ए. पिक द राइट वर्ड एंड कंप्लीट द टेबल्स. ओके जी. उन्होंने की किया है कि इस ਜਿਹੜਾ ਬਾਕਸ ਆ ਟੇਬਲ ਆ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵਰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਿਕ ਕਰਨੇ ਆ. ਠੀਕ ਆ ਜੀ. ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟੇਬਲ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਠੀਕ ਆ. ਫਸਟ ਦੇਖੋ ਕਾਟਨ ਕੈਂਡੀ. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਾਟਨ ਕੈਂਡੀ ਜਿਹੜੀ ਈਟ ਕਰਦੇ ਹੋ. फस्ट उन्होंने फिलअप्स दी हुई ने. ठीक है. बॉक्स दिते हुए ने साडे लई छड्डे हुए ने. आप इनू फिल करना है. की आ इट लुक्स इट टेस्टी इट फील्स. आप उपर वाले बॉक्स विचों की टेबल विचों की जेडे वर्ड आ पिक करने हैं. ठीक है. इट लुक्स फ्लफी. ये फ्लफी दिखता पिया ना इसलिए आप फ्लफी तो चक लिया होया ते इत्थे राइट कर दिता. इट टेस्ट ਇਹਦਾ टेस्ट किदां दा हुंदा है स्वीट. ओके जी. आप स्वीट लिख दिता. इट फील्स सॉफ्ट. ये क्या सॉफ्ट हुंदा है. ठीक है. कॉटन कैंडी सॉफ्ट हुंदी है. सैकेंड गया इट लुक्स ग्रेप्स आ गया अगे. इट लुक्स स्मॉल छोटे होंगे ने. इट टेस्ट जूसी. ठीक है जी. जूसी टेस्ट होंगे एंड इट फील्स स्पाइसी. ठीक है जी. नैक्सट क्या वॉलनट्स. वॉलनट्स की है इट लुक्स हार्ड. ये क्या हार्ड होंगे ने जो आप इन्हों पिक करते हैं देखते हैं आप इन्हों जो आप अपने हाथ च वढ़ते हैं तो ये की है हार्ड होंगे ने. ठीक है जी. इट टेस्ट क्रंची. ओके जी. ये स्वीट नहीं होंगे ये कोई जूसी नहीं होंगे ये क्रंची होंगे ने खाण विच. इन्हां दा टेस्ट की है क्रंची होंदा है. इट फील्स स्टिकी. की है ये स्टिकी फील होंदा है. ये की है आपां नूं चिपकिया ये थिक होंदे आ ना इसलिए आपां नूं स्टिकी फील होंदा है. अगे देखो विच इज़ योर फेवरेट फूड कैन यू टैल हाउ डज. उन्होंने क्या है कि पार्ट बी में क्या है कि तुसी अपने मनपसंद का फूड जो लिखना है तो वो बारे दसना है. जिदा मान लो आपको ग्रेप्स पसंद आ आप दस देना इट लुक्स स्मॉल इट टेस्ट जूसी इट फील्स कैश. ओके जी. थैंक यू.